परशुराम प्राणायाम को याद करते हैं। परशुराम प्राणायाम का आधार है वशिष्ठ। वशिष्ठ नहीं सदा है तो परशुराम समझ में नहीं आने वाला। ज्यादा प्रॉपर तरीके से इसमें 4-5 प्राणायाम की मिश्रण अलग से बस परशुराम प्राणायाम का वीडियो बना हुआ है, उसको ध्यान से सुनिए। यहां उतना मैं बताने नहीं जा रहा हूं, बस विधि को थोड़ा सा ख्याल रखिए। जो नए साधक हैं, सांस लेते हुए पेट को फुलाएंगे, फिर उसी सांस को हम छाती तक भर लेंगे। इसको यौगिक डीप ब्रीदिंग करते हैं। उज्जयी इसमें जोड़ देंगे। उज्जय नहीं आता है तो उज्जयी का अलग से वीडियो आपको देख के समझना पड़ेगा। साउंड निकालते हैं उज्जय, ये उज्जय नहीं है, गलत तरीका है। तो इस तरह से उज्जय जब करके पूरा भर लेंगे पेट से होते हुए छाती तक, तो रोकेंगे। कुंभक होता है यहाँ पे। अस्थमा मरीज, सांस रोगी कुंभक नहीं करेंगे। हार्ट पेशेंट, हार्ट सर्जरी वाले कुंभक नहीं करेंगे। बाकी लोग कुंभक करेंगे। कुंभक के बाद कपालभाति की तरह सांस छोड़ेंगे पूरी तरह, नासिका से बाहर, फोर्स से पेट अंदर जाएगा। फिर बची सांस को लिप्स को फोल्ड करके बाहर निकालेंगे। ये एक क्रम पूरा हुआ परशुराम का। फिर सांस लेंगे। तो निर्देशन के साथ शुरू, आंखें बंद कर लें। परशुराम के लिए सांस को पूरी तरह छोड़ दीजिए, पेट कॉन्ट्रैक्ट करें। अब स्टार्ट। धीरे धीरे सांस लें, पेट को फुलाएं वशिष्ठ प्राणायाम की तरह। उसी सांस को लेते हुए छाती तक भरते जाएं। अब कुंभक लगाएं, अंतः कुंभक। अपनी क्षमतानुसार रोकें और फोर्सफुली सांस को कपालभाति की तरह छोड़ें और पेट को अंदर करें। बची हुई सांस को होठों को मोड़कर बाहर कर दें। फिर से धीरे धीरे सांस लें, पेट को फुलाएं। उसी सांस को छाती तक भरते जाएं। अब अंतः कुंभक लगाएं। अपनी क्षमतानुसार रोकने के बाद फोर्सफुली सांस को छोड़ें, पेट को अंदर करें। बची हुई सांस को लिप्स फोल्ड करके बाहर। फिर धीरे धीरे सांस लें, पहले पेट में, पेट फुलाएं। उसी सांस को छाती तक भरते जाएं और अंतः कुंभक लगाएं। फिर फोर्सफुली सांस छोड़ के पेट अंदर। बची हुई सांस लिप्स फोल्ड करके बाहर। फिर सांस लें, पहले पेट को फुलाएं, फिर सांस लेते रहें और छाती तक भरते जाएं। सांस रोक लें, कुंभक लगाएं और फोर्सफुली सांस छोड़ के पेट अंदर करें। लिप्स फोल्ड करके बची हुई सांस बाहर। धीरे धीरे सांस लें, पेट को फुलाएं वशिष्ठ प्राणायाम की तरह। उसी सांस को लेते हुए छाती तक भरते जाएं। अब कुंभक लगाएं, अंतः कुंभक। अपनी क्षमतानुसार रोकें
और फोर्सफुली सांस को कपालभाति की तरह छोड़ें और पेट को अंदर करें। बची हुई सांस को होठों को मोड़कर बाहर कर दें। फिर से धीरे धीरे सांस लें, पेट को फुलाएं, उसी सांस को छाती तक भरते जाएं। आप अंतः कुंभक लगाएं। अपनी क्षमतानुसार रोकने के बाद फोर्सफुली सांस को छोड़ें, पेट को अंदर करें। बची हुई सांस को लिप्स फोल्ड करके बाहर। फिर धीरे धीरे सांस लें, पहले पेट में, पेट फुलाएं, उसी सांस को छाती तक भरते जाएं और अंतः कुंभक लगाएं। फिर फोर्सफुली सांस छोड़ के पेट अंदर, बची हुई सांस लिप्स फोल्ड करके बाहर। फिर सांस लें, पहले पेट को फुलाएं, फिर सांस लेते रहें और छाती तक भरते जाएं। सांस रोक लें, कुंभक लगाएं और फोर्सफुली सांस छोड़ के पेट अंदर करें। लिप्स फोल्ड करके बची हुई सांस बाहर।